सो गाइस, आज है दूसरा दिन और 10 बज चुके हैं और आज टायर पंचर हो चुका है बुलेट का। तो टायर चेंज नया डलवाएंगे। अभी लाया है, फिर लेके जाएंगे यहाँ से। और ये देखो, ये बंदा सोया हुआ है, इसको कोई होश नहीं है कल की। जैसे मस्ती का कल रात को इसने लगता है। देखो इसको सोते हुए गाइस। तो अभी चलते हैं, पंचर ही दौड़ाएंगे आज बुलेट को गाइस। सही बात है ना। लाइट कर देते हैं बंद, उसको रहने देते हैं अंदर और चलते हैं अभी फटाफट। गाइस, बुलेट की चाबी तो हमने ली ही नहीं। पता नहीं कहाँ पे है बुलेट की चाबी। आज मिल नहीं रही हमको। आज हमें बुलेट की चाबी नहीं मिल रही गाइस। यो मिल गई। चलते हैं, ताला खोलते हैं। खोलते ताले को। टायर लगा बाहर। चलिए गाइस। गाइस हो, ये गाइस टायर। काफी छोटा लग रहा है। इसको बाहर निकालते हैं। बारिश हो इसको। अब इसको करते हैं और लगाते हैं ताला। बिना टायर का बाइक। गाइस, अभी पहुंचा हूँ घर में, लेकिन गर्मी बहुत ही ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा गर्मी है। पूरे कपड़े गिले हो गए पसीने से गाइस। अब एसी के नीचे रिलैक्स होते हैं। क्या ही गए गाइस, बड़ी ज़्यादा गर्मी है यार बाहर। बहुत बुरी हालत है गाइस। विशाल के पास भी चलेंगे थोड़ी देर के लिए आज। वहाँ पे फिलहाल यहाँ पे एसी के मज़े लिए जाएंगे। अभी थोड़ी देर सोएंगे हम। अभी आप देख सकते हो विशाल के घर में हम पहुँच चुके हैं। और मेरी शक्ल देखो गाइस, मिट्टी के साथ इतनी बुरी हालत है बाहर। मिट्टी मिट्टी गाइस, क्या करूँ। अब नहाता हूँ आराम से। पहले नहाते हैं आराम से। गर्मी बहुत ज़्यादा है। Hey guys, welcome to my new vlog. तो गाइस, अभी हम फुहारे के नीचे नहाने वाले हैं। फुहारे के नीचे आवाज़ नीचे से आ रही है। और गाइस, शावर के नीचे नहाएंगे आराम से, रिलैक्स हो नहा के मिलते हैं। अभी हम आ चुके हैं नहा के। और अभी हम खाना देखो, ये खाना खाएंगे अभी और सो जाएंगे अभी। तो अभी खाना खाते हैं।
अब लड़ी नहीं तेरी